तो दोस्तों आज का इस वीडियो में कीबोर्ड का बहुत ही खुफिया राज मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों। तो बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिए दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आप समझ पाएंगे दोस्तों। छोटा सा वीडियो है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करता हूं। उससे पहले छोटा सा एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो पर एक छोटा सा लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों चलिए आज का इस वीडियो को शुरू करता हूँ। तो दोस्तों कीबोर्ड का साउंड बढ़ाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली आपका कीबोर्ड में जाना है दोस्तों। यहाँ पर मैं गूगल में ही आ जाता हूँ दोस्तों और यहाँ पर देखिए मेरा कीबोर्ड शो हो रहा है। देन आपको यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग में जाना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों प्रिपरेशन का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार इंटरफेस शो होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, ये देखिए दोस्तों साउंड ऑन कीफ्रेंस लिखा हुआ है दोस्तों। ये वाला ऑप्शन को आपको इनेबल करना है सबसे पहले। देन उसके नीचे देखिए दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम ऑन कीफ्रेंस लिखा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर एक बार क्लिक कीजिए। देन उसके बाद आप अपना हिसाब से ये साउंड आप बढ़ा सकते हो दोस्तों। इस तरह से आप अपना साउंड अगर 100% कर दीजिएगा दोस्तों तो आपका जो कीफ्रेंस का साउंड है दोस्तों वो फुल हो जाएगा और आप जब भी टाइपिंग कीजिएगा आपको कुछ इस प्रकार साउंड होगा दोस्तों। मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आपने सुन लिया कि आपको किस तरह साउंड शो होगा दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो आप इस वीडियो पर लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।